सबसे पहले मैंने ही बोला था आई लव यू, Thank God. लेकिन इसको और मुझे दोनों को हेजिटेशन सेम था कि भाई तू करेगी ना शादी, इसको तो तू करेगा ना भाई, तेरा है ना भाई, क्योंकि मैं भी डरा हुआ था। क्योंकि एक तो होता है जैसे आप तो कड़क दिखते हो भाई, हाय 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 भाई थे, इसका भी ये पतला और चश्मा, मैं हद से ज्यादा मोटी, तो हमको लगा कि भाई फंसाओ पकड़ो, अगर किसी ने आपको प्यार कर दिया है तो सिंदूर भर ही दे वो। तो हमको ये था कि फिर मैंने कहा कि ये मुझे क्यों छोड़ेगा, क्योंकि इसको भी कोई नहीं मिलेगी, क्योंकि भद्दा भद्दी जब मिल जाए तो वो खूबसूरत हो जाते हैं। फिर हम 2 भद्दे मिलके खूबसूरत हो गए। जैसे आप लोग की जोड़ी वाओ, हमारी जोड़ी हाओ, कैसे हो गया ये इनका? क्योंकि प्यार इतनी अच्छी चीज है, आप